माता जी, मैं रविंद्र भाटी आप सब साथियों को निवेदन करने चाहूँ। विजयदशमी रे अवसर रे माथे, दशहरे रे अवसर रे माथे सीमावर्ती क्षेत्र अबडासा, नखत्राना और लखपत रे तमाम साथियां एकजुट होर 3 तहसीलां रा सब साथियां एकजुट होर शस्त्र पूजन रो आयोजन कर्यो है। मारो निवेदन है आप सब साथी ये कार्यक्रम में मीना, ये आयोजन रे मीना पधार, ये आयोजन री शोभा बढ़ाओ और आप पे सब एक जाजम रे माथे बैठ आप ये कार्यक्रम री शोभा बढ़ाओ।